Hi everyone, I'm Priyanka. Today we'll be discussing the B part of the Unit 3, that is the spectroscopy. So we were discussing about the ESR spectroscopy, that is the electron spin resonance spectroscopy. So in ESR spectroscopy, today our point of discussion will be the instrumentation, that is of the ESR spectrophotometer. Okay, so before moving to the lesson, let us revise what we have discussed in the previous lecture. Okay, in the previous lecture, we have discussed the introduction of the ESR spectroscopy, that is the electron spin resonance spectroscopy. So in this, we have seen that ESR is a it is an absorption spectroscopy. Okay, so here we pass the microwaves from the sample, and whatever amount of the microwaves will be absorbed by the sample will be analyzed by the detector, right? उसी को हम बोलते हैं absorption spectroscopy. फिर हमने देखा था कि किसी भी atom, molecule या फिर ion में अगर free electrons अगर present हैं, जिसको हम कहते हैं paramagnetic substances, वही हमें ESR spectroscopy जो है या फिर ESR spectra जो है वो हमें दिखा सकते हैं, right? Then we have seen that the ESR spectra is taken in presence of the static magnetic field, right? Therefore it is called as the it is also called as the magnetic resonance, right? Because of this, then the radiations which are used here is the microwave frequency radiations, right? Then in theory, we have seen that every electron has a spin of 1 by 2. It can be either plus 1 by 2 or minus 1 by 2, right? So when the magnetic quantum number of this spin 1 by 2, it will have two values of ms, that is plus 1 by 2 and minus 1 by 2. And here we have seen the equation, that is delta E is equals to H nu, and that is nothing but the G beta H, right? And here G jo hai, this is the Landes splitting factor, so it can be given by G square is equals to G parallel square cos square theta to into G perpendicular square sin square theta, right? Ye sari baatein humne pichle lecture mein discuss kari thi in the introduction and the theory. Aaj hum dekhenge what is the instrumentation of the ESR spectrophotometer. So let us see what is the instrumentation. So we have seen that the energies required to bring about transition are different in case of ESR and the NMR, right? We have seen that in case of the ESR, अभी मैंने आपको बताया ESR के केस में हमको क्या लगती है. In case of ESR, we require the microwave frequencies or the radiations in the microwave region. वही NMR में हमको क्या चाहिए? In case of the NMR, we require the radiations that are coming from the radio frequency region, right? This reveals that the instrumentation of the NMR and the ESR must be different. Why? Because the sources of their the sources are different, है ना? So अब हम देखेंगे what are the various components of the ESR spectrophotometer, right? So let us see first one. First one is the source. ओके, सो यहाँ पे सोर्स जो है इसके बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं. इस यूनिट के फर्स्ट पार्ट में हमने देखा था माइक्रोवेव स्पेक्ट्रोफोटोमीटर, तो उसके इंस्ट्रूमेंटेशन में भी हमने देखा था सोर्स कौन सा यूज किया था, राइट? वही सेम सोर्स हम ईएसआर में भी यूज करेंगे. सो वी नो दैट वी हैव यूज्ड द क्लिस्ट्रॉन वॉल्व ओवर देयर. सो अगेन हियर सोर्स विल बी द क्लिस्ट्रॉन. सो द सोर्स इज क्लिस्ट्रॉन ऑसिलेटर विच इज ऑपरेटिंग इन द माइक्रोवेव बैंड रीजन ऑफ 3 सेंटीमीटर वेव लेंथ. नाउ वाई दिस 3 सेंटीमीटर? दिस इज जनरली फॉर द फ्री रेडिकल्स, है ना? हम यूजली यहाँ पे रेडिकल स्टडीज करते हैं, इसलिए 3 सेंटीमीटर वेवलेंथ का हम यूज करेंगे. सो व्हाट इज अ क्लेस्ट्रॉन? अ क्लेस्ट्रॉन इज नथिंग बट अ वैक्यूम ट्यूब विच कैन प्रोड्यूस माइक्रोवेव ऑसिलेशन सेंटर्ड ऑन अ स्मॉल रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसी. स्मॉल रेंज फ्रीक्वेंसी हमको क्यों चाहिए? बिकॉज वी आर स्टडिंग द फ्री रेडिकल्स ओवर हियर. द फ्रीक्वेंसी ऑफ द मोनोक्रोमैटिक रेडिएशन इज डिटरमाइंड बाय द वोल्टेज अप्लाइड टू द क्लेस्ट्रॉन. ओके, सो हियर क्लेस्ट्रॉन जो है इट इज ऑसिलेटर इज जनरली ऑपरेटेड एट 9500 मेगा साइकिल्स पर सेकेंड. ओके, सो दिस इज व्हाट इट इज. सो आपके लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि हम कौन सा सोर्स यूज कर रहे हैं. सो सोर्स जो हम यूज कर रहे हैं वो हम क्लिस्ट्रॉन वॉल्व यूज कर रहे हैं, और इसकी जो रेडिएशंस निकलती है वो इतनी नैरो निकलती है कि ये खुद में ही एक मोनोक्रोमैटर की तरह बिहेव करता है. ये हमने माइक्रोवेव के टाइम पे भी देखा था, राइट? द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द सोर्स इज द आइसोलेटर. सो आइसोलेटर क्या है? आइसोलेटर इट इज अ नॉन रेसिप्रोकल डिवाइस विच मिनिमाइजेस द वाइब्रेशंस. ठीक है, क्या करता है ये? वाइब्रेशंस को मिनिमाइज करता है इन द फ्रीक्वेंसी ऑफ माइक्रोवेव्स प्रोड्यूस्ड बाय क्लिस्ट्रॉन ऑसिलेटर. सो क्लिस्ट्रॉन ऑसिलेटर जो भी माइक्रोवेव रेडिएशंस प्रोड्यूस करेगा उसमें अगर कोई वाइब्रेशंस रहेंगे, सो उन वाइब्रेशंस को मिनिमाइज करने का काम जो है वो आइसोलेटर का होता है. सो द वेरिएशंस ऑकर इन द फ्रीक्वेंसी ड्यू टू बैकवर्ड रिफ्लेक्शंस
in the region between klystron and the circulator. Okay, so here it is a source एंड सोर्स के नेक्स्ट पार्ट में जो है वो होता है हमारा सर्कुलेटर, राइट. सो सोर्स और सर्कुलेटर के बीच में ये वाइब्रेशंस जो हैं, इनका बैकवर्ड रिफ्लेक्शंस होता है, उसके वजह से वाइब्रेशंस जो आते हैं. सो व्हाट इज एन आइसोलेटर? आइसोलेटर इज नथिंग बट अ फेराइट स्ट्रिप. ठीक है, फेराइट जो है उसका स्ट्रिप होता है, वही आइसोलेटर की तरह बिहेव करता है. नेक्स्ट पार्ट हियर इज द वेव मीटर. सो वेव मीटर जो है इट इज केप्ट बिटवीन द आइसोलेटर एंड द अटेन्यूएटर. आइसोलेटर और अटेन्यूएटर के बीच में होता है वेव मीटर. सो देर आर फोर पार्ट्स ऑफ अ सोर्स, दैट इज द क्लेस्ट्रॉन, देन आइसोलेटर, वेव मीटर एंड अटेन्यूएटर. सो वेव मीटर इज प्लेस्ड बिटवीन आइसोलेटर एंड अटेन्यूएटर. ओके, सो वॉट इज द यूज ऑफ दिस? दिस इज टू नो द फ्रीक्वेंसी ऑफ द माइक्रोवेव प्रोड्यूस बाई द क्लेस्ट्रॉन ऑसोलेटर. अभी हमने क्या किया था? आइसोलेटर की मदद से हमने उन वाइब्रेशन को कम किया था. वेव मीटर की हेल्प से हम फिर फ्रीक्वेंसी जो है ये जानेंगे कि वेव्स की क्या फ्रीक्वेंसी है. द वेव मीटर इज यूजुअली कैलिब्रेटेड इन फ्रीक्वेंसी यूनिट्स इंस्टेड ऑफ द वेवलेंथ. सो यहाँ पे हम फ्रीक्वेंसी यूनिट्स में इनका मेजरमेंट जो है वो करेंगे. देन कम्स द अटेन्यूएटर. सो अटेन्यूएटर जो है ये होता है सर्क्यूलेटर और वेव मीटर के बीच में. ओके, सो बिटवीन द वेव मीटर एंड द सर्क्यूलेटर देर इज एन अटेन्यूएटर विच एडजस्ट द लेवल ऑफ माइक्रोवेव पावर इंसिडेंट अपॉन द सैम्पल. सो अटेन्यूएटर क्या करता है? ये पावर जो है माइक्रोवेव्स का उसको कंट्रोल करेगा. ओके, सो इट पोजेसेस एन एब्जॉर्प्शन एलिमेंट एंड करस्पॉन्ड्स टू अ न्यूट्रल फिल्टर इन लाइट एब्जॉर्प्शन मेजरमेंट्स, है ना. तो कुछ तो एब्जॉर्प्शन यूनिट चाहिए वहाँ पे ताकि हम कंट्रोल कर सके. अगर एक्सेस है सो वी हैव टू एब्जॉर्ब इट. ओके, सो हियर यू कैन सी द डिफरेंट पार्ट्स. दिस इज द क्लिस्ट्रॉन ऑसिलेटर, राइट. सो हियर वी हैव फ्रीक्वेंसी कंट्रोल, पावर सप्लाई एंड क्लिस्ट्रॉन ऑसिलेटर. क्लिस्ट्रॉन ऑसिलेटर के बाद में वी हैव एन आइसोलेटर, देन वी हैव अ वेव मीटर एंड देन वी हैव द अटेन्यूएटर एंड दिस पार्ट इज नथिंग बट द सर्क्यूलेटर. ओके, सो यू कैन सी आइसोलेटर इज प्लेस्ड बिटवीन क्लिस्ट्रॉन एंड वेव मीटर बिटवीन आइसोलेटर एंड अटेन्यूएटर इज प्लेस्ड बिटवीन वेव मीटर एंड द सर्क्यूलेटर. ठीक है, सो दिस इज द सिस्टमैटिक डायग्राम ऑफ द ESR स्पेक्ट्रोफोटोमीटर. ओके, सो नाउ हमने ये पार्ट जो है ये डिस्कस किया है, दैट इज द सोर्स. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द सर्कुलेटर और मैजिक टी. ओके, सो हियर यू कैन सी द सर्कुलेटर, इट लुक्स लाइक अ टी, इसीलिए इसको मैजिक टी भी कहते हैं. सो लेट अस सी द माइक्रोवेव रेडिएशंस प्रोड्यूस्ड बाय क्लिस्ट्रॉन ऑसिलेटर आर अलाउड टू पास थ्रू कहाँ कहाँ से आई? आइसोलेटर, वेव मीटर एंड अटेन्यूएटर. ओके, एंड फाइनली इट एंटर्स द सर्कुलेटर थ्रू अ वेव गाइड by a loop of wire which couples with the oscillating magnetic field and sets up a corresponding field in the waveguide. Waveguide क्या होता है ये हमने already देखा है, right? Last वाले microwave spectroscopy में हमने देखा था. What do you mean by a waveguide? So waveguide क्या थी? Waveguide was nothing but a hollow rectangular copper or brass tube, है ना, उसी को हमने waveguide कहा था. ओके, सो जो ऑपरेटर है हमारा या फिर जो सर्कुलेटर है, इट कंसिस्ट ऑफ अ फोर पोर्ट सर्कुलेटर. ओके, सो आई विल शो यू द फिगर ऑफ दिस. द माइक्रोवेव रेडिएशंस एंटर्स द आर्म वन. ओके, एंड आर्म टू इज कनेक्टेड टू द रेजोनेंट कैविटी एंड द सैंपल. आर्म थ्री इज जनरली हैविंग अ टर्मिनेटिंग लोड, सीम्स टू एब्जॉर्ब एनी पावर. कुछ भी पावर जो है वो ज्यादा हो गया, सो इट विल शो इन द डिटेक्टर आर्म. एंड आर्म फोर इज अटैच टू द डिटेक्टर. ओके, सो लेट अस सी. See, here we have arm 1, arm 2, arm 3, arm 3 and arm 4, right? Arm 1 से radiations आएंगी, arm 3 के नीचे जो है वो resonant cavity लगी है, arm 2 जो है ये resonant cavity को भी attached है और terminating load. ठीक है, terminating load मतलब अगर कोई भी radiations जो है वो ज़्यादा लगे हैं, ज़्यादा रहेगा तो वो उसको terminate कर सकता है, absorb कर सकता है. And this fourth one is attached to the detector. So this is the circulator T. सर्कुलेटर और दी मैजिक टी. फाइन, नाउ वी विल सी दी सैंपल कैविटी. ये जो रेजोनेंट कैविटी है इसी को ही सैंपल कैविटी भी कहा जाता है. ओके, सो द हार्ट ऑफ एन ESR स्पेक्ट्रोमीटर इज द रेजोनेंट कैविटी विच इज कंटेनिंग द सैंपल. द कैविटी सिस्टम इज कंस्ट्रक्टेड इन सच अ वे टू मैक्सिमाइज द अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड. यहाँ पे हमको स्टेटिक मैग्नेटिक फील्ड की बहुत ज़रूरत है. सो हमारी जो सैम्पल कैविटी है या फिर जो रेजोनेंट कैविटी है उसे हमको ऐसे कंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा कि मैक्सिमम मैग्नेटिक फील्ड जो है उस सैम्पल पे पहुँचे, राइट.
So the cavity system is constructed in such a way to maximize the applied magnetic field along the sample dimension. अब कितना वॉल्यूम ऑफ सैंपल? वॉल्यूम ऑफ सैंपल इज यूजुअली 0.15 टू 0.5 ml. हियर वी कैन यूज इट, राइट? एंड यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि आपका जो सैंपल है उसको हाई डाइइलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट जो है वो होना चाहिए. ओके, फ्लैट सेल्स विद अ थिकनेस ऑफ 0.25 mm एंड सैंपल वॉल्यूम ऑफ 0.05 ml आर जनरली यूज फॉर सच सैंपल विच पॉजिजेस द हाई डाइइलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट. ओके, सो यहाँ पे हमको ध्यान में ये रखना है कि जो सैम्पल कैविटी है दैट इज सराउंडेड बाय द मैग्नेटिक फील्ड, राइट? सो मैग्नेट के बीच में सैम्पल कैविटी जो है वो रहेगा. एंड द अमाउंट ऑफ सैम्पल टू बी टेकन इज 0.15 टू 0.5 ml एंड इट शुड हैव अ हाई डाइइलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट. ओके, नाउ द नेक्स्ट पार्ट इज हियर, दैट इज द मैग्नेट सिस्टम. व्हाई मैग्नेट सिस्टम? क्योंकि हमको स्टैटिक मैग्नेटिक फील्ड में ही हमें स्पेक्ट्रा लेना है, वरना दो स्प्लिटिंग जो है +1/2 और -1/2 नहीं होगा. ओके, सो हियर सी द रेजोनेंट कैविटी इज प्लेस्ड बिटवीन द पोल पीसेस ऑफ द इलेक्ट्रोमैग्नेट, है ना? सो जो कैविटी है, इफ दिस इज अ मैग्नेट एंड दिस इज अ मैग्नेट, तो इसके बीच में जो है वो हमारी रेजोनेंट कैविटी रहेंगी. दिस प्रोवाइड्स होमोजीनियस मैग्नेटिक फील्ड एंड कैन बी वेरिड फ्रॉम 0 to 500 gauss. ठीक है, सो होमोजीनियस मैग्नेटिक फील्ड जो है वो बहुत ही जरूरी है. द फील्ड शुड बी स्टेबल एंड यूनिफॉर्म ओवर द सैंपल वॉल्यूम. द स्टेबिलिटी ऑफ द फील्ड इज अचीव्ड बाय एनर्जाइजिंग द मैग्नेट विथ हाईली रेगुलेटेड पावर सप्लाई. सो हाउ विल यू एनर्जाइज द मैग्नेट? इसको हम करेंगे रेगुलेटेड पावर सप्लाई की मदद से. इन ऑर्डर टू स्वीप द मैग्नेटिक फील्ड ओवर अ स्मॉल रेंज द प्रोविजन इज मेड बाय वायरिंग द करंट इन पेयर ऑफ द स्वाइप कॉइल्स. ठीक है, सो बोलने का मतलब ये है कि जो रेजोनेंट कैविटी है या फिर जो सैंपल का जो सैंपल स्पेस है उसे हमने मैग्नेट के दो पोल्स के बीच में रखा है और हम उस मैग्नेट की स्टेबिलिटी और यूनिफॉर्म नेचर पे ज़्यादा ध्यान रखेंगे और उसका पावर बढ़ाने की कोशिश करेंगे. देन एन इम्पॉर्टेंट पार्ट इज द क्रिस्टल डिटेक्टर्स. सो द मोस्ट कॉमनली यूज डिटेक्टर हियर इज द सिलिकॉन क्रिस्टल. Okay, which acts as a microwave rectifier. So what will the detector do? Detector जो है वो क्या करेगा? It will convert the microwave power into the direct current output. है ना, यही काम होता है किसी भी detector का. Then comes the auto amplifier and phase sensitive detector. So यहाँ पे जो है crystal detectors में detection हो रहा है, उसके बाद में क्या होगा? The signal undergoes narrow band amplification. But the amplified signals contains a lot of noise. So ज़रूरी नहीं है कि हमने जो crystal detectors से जो signals मिले हैं वो बहुत ही क्लियर हो. सो उनको क्लियर करने के लिए हम उनको थोड़ा सा एम्पलीफाई करते हैं. ओके, बट ये एम्पलीफाई करने के चक्कर में यहाँ पे बहुत सारी नॉइज भी आ गई हैं, तो अब इस नॉइज को हमें क्या करना पड़ेगा? निकालना पड़ेगा, राइट? सो द रिडक्शन इन नॉइस इज अचीव्ड बाय रिजेक्शन ऑफ ऑल नॉइज कंपोनेंट्स एक्सेप्ट दोज इन वेरी नैरो बैंड बाय द ऑपरेटर ऑफ द फेज सेंसिटिव डिटेक्टर. सो दिस फेज सेंसिटिव डिटेक्टर जो ये क्या करेगा? नॉइज को कम करने में हमारी मदद करेगा, नॉइज को रिजेक्ट करने में हमारी मदद करेगा. सो लास्ट पार्ट इज दी ऑसिलोस्कोप एंड दी पेन रिकॉर्डर, है ना? ये भी हमने देखा है. व्हाट डू मीन बाय एन ऑसिलोस्कोप? सो फाइनली द सिग्नल फ्रॉम द फेस सेंसिटिव डिटेक्टर एंड स्वीप यूनिट इज रिकॉर्डेड बाय दी ऑसिलोस्कोप और दी पेन रिकॉर्डर. सो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं, दिस आइसोलेटर, वेव मीटर एंड अटेन्यूएटर, दिस इज अ पार्ट ऑफ अ सोर्स, दिस इज दी सर्क्यूलेटर, राइट? नाउ दिस सर्क्युलेटर जो है उसके थर्ड वाले आर्म में मैंने बताया था आपको कि वहाँ पे सैंपल कैविटी रहेगी. सो दिस इज द रेजोनेंट कैविटी ओवर हियर विच इज कंटेनिंग द सैंपल. अब आप देख सकते हैं कि ये जो रेजोनेंट कैविटी है, दिस इज प्लेस्ड बिटवीन द मैग्नेट. सो हियर वी हैव स्वीप यूनिट्स, हियर वी हैव मैग्नेट के लिए पावर सप्लाई एंड वी हैव ऑल दोज थिंग्स. देन टू द फोर्थ वाला, टू द डिटेक्टर. सो दिस इज अवर डिटेक्टर क्रिस्टल. देन वी हैव ऑडियो एम्पलीफायर एंड द फेस सेंसिटिव डिटेक्टर एंड देन दिस इज कनेक्टेड टू द ऑसिलोस्कोप. ओके, सो इन दिस वे वी विल गेट द स्पेक्ट्रा ऑफ द ESR. ओके, सो नाउ लेट मी शो यू हाउ डज द स्पेक्ट्रा लुक्स लाइक. ओके, सो सिंस द ओके लेट मी ड्रॉ हियर. सो द स्पेक्ट्रा लुक समथिंग लाइक दिस. यू विल गेट, जब भी कोई ट्रांजिशन होगा यू विल गेट अ पीक ओवर हियर, सिंगल पीक. ओके, सो हियर दिस इज द इंटेंसिटी ऑन द वाई एक्सेस, ऑन द एंड ऑन द एक्स एक्सेस वी विल हैव द
magnetic field, right? So it is increasing in this direction. ये एक होता है, या फिर इसका अगर derivative signal हमने निकाला, so that will be looking something like this. So usually you will get a peak which is like this. Okay? Again यहाँ पे magnetic field ही रहेगा, but यहाँ जो है वो क्या रहेगा? This will be the derivative of it. Okay? So this is all about the how does a ESR spectrophotometer looks like and what are the various components of an ESR spectrophotometer. I hope this is clear to all of you. So thank you so much for listening to me.